हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ पेपर रसम, यानी कि जो ब्लैक पेपर रसम। इसमें टैमराइंड होती है, यानी कि इमली ब्लैक पेपर होता है। इसे साउथ इंडिया में लोग बनाते हैं। ये बहुत टेस्ट में बहुत डिलीशियस होती है। ये स्टीम्ड राइस के साथ बहुत अच्छी लगती है, स्पेशली अगर आपको कफ है, कोल्ड है, आपका गला ख़राब है तो ये स्पेशली बहुत अच्छी होती है। इससे गला ठीक हो जाता है। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, सिर्फ 10 मिनट में ये बन जाती है। इसके लिए हमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं चाहिए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें, ताकि जो है मेरी आने वाली हर अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आइए देखते हैं ये रसम बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। रसम बनाने के लिए हमें चाहिए करीब 2 टीस्पून काली मिर्च, यानी कि ब्लैक पेपर। इसे हम बारीक पीस लेंगे। इसमें काली मिर्च ज़्यादा डालते हैं क्योंकि ये काली मिर्च की ही रसम है, इसीलिए इसमें ज़्यादा डालते हैं। 1 टमाटर, थोड़ी सी लहसुन यानी कि गार्लिक। घी चाहिए हमें 2 टीस्पून पैम्परिंग के लिए। इमली का पल्प यानी कि टेमराइंड पल्प। सबसे पहले हम एक पतीला लेंगे, इसमें हम पानी डालेंगे। अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से पानी डालेंगे। मैंने इसमें करीब 1 लीटर के अनुसार पानी डाला है। इसमें हम टेमराइंड पल्प डालेंगे। इसे हम गैस पे रखेंगे। मैंने गैस ऑन कर दिया है। मैंने जो एक टमाटर लिया था उसको मैंने प्यूरी कर दिया है, वो इसमें डालेंगे हम। 1 स्पून सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट हम अपने टेस्ट के अनुसार डालेंगे। ब्लैक पेपर को मैंने एक मॉडल में पीस लिया है। ब्लैक पेपर पाउडर जो है डाल देंगे। मिक्स कर देंगे। गार्लिक को भी मैंने एक मॉर्टल और पेस्टल की हेल्प से कूट लिया है, इसे भी हम डाल देंगे उसमें। देख सकते हैं इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है। गार्लिक को भी हमने थोड़ा मोटा मोटा ही पीसा है, उसे भी हम इसमें डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। एक्चुअली इस रसम का टेस्ट तभी आता है जब हम इसे 10 से 15 मिनट तक बॉयल करते हैं। इसे अच्छे से बॉयल करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बहुत ज़्यादा अच्छे से इसको 10 या 15 मिनट आप इसे बॉयल नहीं करेंगे तो इसका बिल्कुल भी टेस्ट ही नहीं आएगा। सो इसे अच्छे से बॉयल करें। इट्स वेरी इम्पोर्टेंट टू बॉयल इट एटलीस्ट 15 मिनट्स। हम इसमें 1 स्पून जीरा पाउडर मिलाएंगे। जीरा को मैंने थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करके फिर उसको थोड़ा सा बारीक पीस लिया है, पाउडर कर लिया है। ये रेडीमेड जो मिलता है मार्केट में वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा जो रेगुलर सॉल्ट है उसकी जगह आप सेंधा नमक जो आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, और काला नमक भी आप यूज़ कर सकते हैं, वो भी इसमें अच्छा लगता है टेस्ट में। इसमें मैं बिल्कुल थोड़ा सा आधा स्पून से भी कम गुड़ यानी कि जैगरी डाल दूँगी। इससे क्या होता है, जो टेमराइंड है हमने जो डाला है उससे जो खट्टापन होता है उस खट्टेपन को बैलेंस कर देता है ये। इससे स्वीटनेस नहीं आती है, लेकिन ये सिर्फ बैलेंस का काम करता है, इससे अच्छा बैलेंस हो जाता है। लेकिन अगर आप गुड़ को अवॉइड करना चाहते हैं, हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अभी हम हमारे बघार जो लगाते हैं उसकी, यानी कि जो टेम्परिंग करते हैं उसकी तैयारी करेंगे। मैं इसमें 2 टीस्पून घी ले रही हूँ। आप चाहिए तो इसमें, अगर आपको घी नहीं पसंद है और अगर आप इसमें ऑयल यूज़ करना चाहते हैं, बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। एक्चुअली क्या होता है, घी से इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आ जाता है, बहुत फ्लेवरफुल हो जाता है ये। अब हम बघार लगाएंगे, यानी कि इसको टेम्परिंग करेंगे इसकी। इसके लिए घी को मैंने गैस पे रख दिया है छोटे से पैन में। जब ये गर्म हो जाएगा हम इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे, राई डालेंगे, रेड ड्राई चिली यानी कि जो लाल सूखी मिर्च होती है वो डालेंगे, और थोड़ा सा करी पत्ता डालेंगे। घी अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें करीब आधा टीस्पून मैंने जीरा डाला है, यानी कि क्यूमिन सीड्स। 1 टीस्पून मैं इसमें मस्टर्ड डाल रही हूँ, यानी कि राई। 1 रेड ड्राई चिली, लाल सूखी मिर्च,
थोड़ा सा मैंने करी पत्ता लिया है, उसको मैंने थोड़ा बारीक कट कर लिया है। इसे थोड़ा सा मिक्स करके एक साइड में हमारा हमारा जो रसम है वो बन ही रहा है, अच्छे से उबाल आ रहा है। इसमें हम गैस को ऑफ कर देंगे। ये हम इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी करीब 10 मिनट मैंने इसे बॉईल कर दिया है हमारे रसम को। 5 मिनट में इसे और बॉईल करूँगी। 5 मिनट तक बॉईल कर दिया है। 1 स्पून इसमें हम कोरिएंडर पाउडर डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारा रसम बिल्कुल रेडी हो गया है। निकाल देंगे। हमारी पेपर रसम बिल्कुल रेडी हो गई है। प्लीज़ आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, टेस्ट में बहुत अच्छी होती है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।